जी आप लोग कैसे अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। अजय बस्ती ब्लॉग चैनल में आपका स्वागत है। तो देखिए पार्क है, पार्क में इधर पानी भरा हुआ है चारों तरफ। अभी बहुत तेज़ बारिश हो रहा है। तो ये है नज़ारा यहाँ का, आप लोग को दिखा रहे हैं भाई। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े और भाई को सपोर्ट कीजिए। तो ये है देखिए पार्क का नज़ारा, पूरा पानी भरा हुआ है यहाँ से। देखिए आप लोग को दिखा रहे हैं, आप लोग को दिख रहा होगा पूरा पानी नज़र आ रहा है यहाँ से, पानी ही पानी। देखिए पूरा पार्क की साइड में, पूरा पानी भरा है। बारिश बहुत तेज़ हुआ है। तो ये है आप लोग को दिखा रहे हैं। इधर देखिए, इधर बड़ा घर है सामने, जस्ट इसके सामने ये है आने जाने का रास्ता। इसके जस्ट सामने आप लोग को दिखाते हैं। ये है यहाँ का पार्क। पार्क का ये यहाँ पैदल घूमने उमने के लिए बनाया गया है। जाली लगा है इधर सामने, आप लोग को दिखा रहे हैं। इधर बैक साइड में गाड़ी जा रही है, इस साइड में भी गाड़ी है। आप लोग को इधर दिखा है पूरा, देखिए बैकग्राउंड बहुत ही अच्छा, बहुत सुंदर। तो ये है पूरा, इसके जस्ट सामने दीनदयाल हॉस्पिटल पड़ता है। ये देखिए गेट उस पार दीनदयाल हॉस्पिटल है और इसके सामने देखिए बड़ा घर बना हुआ है। ये है पूरा यहाँ का नज़ारा। आप लोग को देखिए उधर सामने गाड़ियाँ खड़ी हुई, देखिए आप लोग को गाड़ी दिख रही होगी, वहाँ खड़ी है सभी गाड़ी। तो ये है यहाँ का पूरा नज़ारा। आप लोग को कैसा लगा आप लोग कमेंट करके बताइएगा। ये देखिए आपको दिखा रहे हैं पूरा, देखिए बहुत ही पानी में पानी नज़र आ रहा है। देखिए इतना पानी भरा हुआ है पूरा चारों तरफ। बहुत तेज़ आज बारिश हुआ है पूरा। मुंबई में भी बहुत तेज़ बारिश हो रहा है, क्योंकि हर जगह रोड गली सब जगह भर चुके हैं। पानी इतना तेज़ बारिश हो रहा है, बाढ़ आ गया है। तो आप लोग कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। और आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग को वीडियो कैसा लगा। तो आप लोग ऐसे ही जुड़े रहिए और भाई को सपोर्ट करते रहिए, भाई को आगे बढ़ाइए। आप सभी से रिक्वेस्ट है, वीडियो बनाएं, ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में लोग जुड़े और चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए। तो ओके बाय, थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।